অনুপ্রবেশ চক্রের পর্দাফাঁস ভুয়ো নথি তৈরি করে বাংলাদেশিদের অনুপ্রবেশের অভিযোগ দিল্লিতে গ্রেপ্তার এগারো জন এর মধ্যে পাঁচজন বাংলাদেশি এরপরই অভিযান দিল্লি পুলিশের তল্লাশি দিল্লির নথি পরীক্ষা করে দেখছে দিল্লি পুলিশ অনুপ্রবেশ চক্রের পর্দাফাঁস ভুয়ো নথি তৈরি করে বাংলাদেশিদের অনুপ্রবেশের অভিযোগ দিল্লিতে গ্রেপ্তার এগারো নাগরিক এর মধ্যে পাঁচজন বাংলাদেশি এরপরই অভিযান দিল্লি পুলিশের তল্লাশি দিল্লির কালিন্দি কুঞ্জ এলাকায় নথি পরীক্ষা করে দেখছে দিল্লি পুলিশ तो वही बांग्लादेशी कौन है वही चेक इन हो रहा है अभी यहाँ तो एक भी बांग्लादेशी नहीं है।, तो पहले भी चेक गी गी गई है जी जी कम से कम पाँच चेक इन हो चुका है हाँ वही कहाँ रहने वाला हो कहा घर है तुम्हारा यही पूछताछ किया जा रहा है आई डी प्रूफ चेक करके जा रहा है सब अच्छा। मेरी यही काम है कबाडा का, का, का काम है नहीं मेरे को तो कुछ पता नहीं है यहाँ तो मेरी गोदाम पे एक भी बांग्लादेशी नहीं है मैं समझता हूँ इन लोगों के ऊपर देशद्रोह का आरोप चलना, चलना चाहिए इन लोगों के ऊपर देशद्रोह का केस चलना चाहिए और ऐसे लोगों को कहीं से भी नहीं बक्सा जाना चाहिए हमारे देश के तमाम हिंदू मुसलमान सिख ईसाई बौद्ध जैन पारसी गरीब मध्यम वर्गीय झुग्गी वाले अनुराइज कॉलोनी के लोग हमारे देश के लोगों को उनका हक छीनने वाला ये कार्य है और निश्चित रूप से इनकी इनके जड़ों की जांच होनी चाहिए क्योंकि जिस प्रकार से अरविंद केजरीवाल चुनाव आयोग तक गए हैं इलीगल घुसपैठियों का वोट रुकवाने हमें पूरा विश्वास है कि इस गैंग का लिंक अरविंद केजरीवाल और उनके विधायकों तक जरूर होगा